सभी को हर हर महादेव। हम पहुंच चुके हैं जागेश्वर धाम। बहुत ही सुंदर दृश्य है। हमारे रोहित भाई, रोहित भाई सभी का खाना ले रहे हैं। बाकी भैया दर्शन कीजिए आप सभी, बहुत अच्छा व्यू है। वो शंकर भगवान की जय। हर हर महादेव, हर हर महादेव। बढ़िया आ रहा है।